खूबसूरत फल इन पाकिस्तान पंजाब आलूची। यार तो टानियां टुटन वालियां हुई देख के ना थले आदे बल्कि आ टानी तो नीचे गिरी है टुटी है। हाँ हाँ तोड़ियां ही हुई इसी है। खूबसूरत फल चले। ये है हम फार्म हाउस में। कैसी लगी वीडियो आपको ये मेरी, बताइएगा ज़रूर कमेंट के अंदर।